गाइस, मेरे चैनल में स्वागत है आपका। हमने माइक मंगा के रखा है, माइक मंगाया हमने तो हमारे यहाँ पे माइक आया था। जो मेरा वीडियो आया है, मैं वीडियो बना रहा हूँ माइक के लिए। मेरा मोबाइल ख़राब हो गया, मेरे मोबाइल में डिस्प्ले ख़राब हो गया। मैं लास्ट में बताऊँगा आपको, माइक के बारे में बताते हैं ना। टाइम पास करते हुए ये आ गया मेरा माइक, ये देख सकता हूँ माइक, देख सकते हो आया माइक। माइक की अनबॉक्सिंग करेंगे, ये देख लो, ये माइक है। माइक देख सकते हो, माइक कैसा होगा, क्या होगा जरूर बताएंगे। ऐसे उसको खोलेंगे, देख सकते हो माइक को खोलेंगे, दिख रहा होगा आपको। माइक में दो माइक है, देख सकते हो दो माइक है। एक ये OTC आई है, एक दो माइक आए, एक माइक, एक दो माइक, एक टूटा हुआ है। इस वाले इतनी बेकार पैकेजिंग करते ना, इतनी बेकार, बहुत। ये देखो, ये माइक, और ये दोनों सामान है। ये खाली हो गया, चार्जर है, तो छोटे से चार्जर दिया था। कमेंट करना कितने का होगा, और मिस वाले को कमेंट करो कि नहीं करो वो बताना। तो छोटा सा चार्जर दिया, ये आईफोन के लिए OTC दी है, छोटी वाली देख सकते हो, छोटी वाली OTC दी है। ये पेपर है, में लिखा है। अभी देखते हैं हमारा भाई रहेगा, इधर रखते सामने अपना साइड में करके इसको इधर रखते। दिखाता तुमको, ये देख सकते हो। मोबाइल वगैरह लगा देता हूँ, सर्दी हो गई गाइस मेरे को, और लंबा वीडियो बन रहा है, ये स्क्रीन में लगा दिया। हेलो गाइस, वापस आ चुके हैं हम। देख सकते हो आप, मेरे माइक में बोल रहा हूँ मैं। आप बस मुझे एक माइक के लिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए, और जिसको माइक चाहिए उसको मैं भेज दूंगा लिंक इसकी। बस फिर सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलो बाय।